नमस्कार। मैं डॉक्टर निकिता कश्यप जायसवाल, एमडी होम्योपैथ, और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो है सर्दी खांसी में कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन हमारे लिए हेल्पफुल है। तो आइए डिस्कस करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी बारिश का मौसम आ गया है और बारिश में वायरल इन्फेक्शंस बहुत इजीली मिलते हैं लोगों में। देखा जाता है कि बारिश के सीजन में हर घर में एक ना एक व्यक्ति को सर्दी, जुकाम या खांसी मिलता है। तो कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो सर्दी, खांसी, बुखार में हमारे लिए हेल्पफुल होती हैं, आज हम इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं कि हमें क्या क्या घर में करना चाहिए जिससे कि हमको जल्दी निजात मिल जाए सर्दी खांसी में। तो पहले तो अगर आप अदरक का सेवन करते हैं तो बहुत हेल्पफुल है आपके लिए। आप चाहें तो अदरक वाली चाय ले सकते हैं। आप चाहें तो अदरक को ग्रेट करके अदरक का रस निकाल के उसे शहद के साथ ले सकते हैं। आपको सर्दी और खांसी दोनों में बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा। फिर हम क्या, अगर देखें तो आप गर्म कपड़े पहनिए। गर्म, जितना अपनी बॉडी को गर्म रखेंगे उतना जल्दी आपको अंदर से इम्प्रूवमेंट लगने लगेगा। तो आपको सर्दी से बचने के लिए अपने आप को गर्म रखना चाहिए, अपनी बॉडी को गर्म रखना चाहिए। बार बार हाइजीन मेंटेन करना चाहिए। बार बार हो सके तो हाथ धोना चाहिए, जिससे कि आपका कहीं भी टच किया हुआ जो आपकी बॉडी का इन्फेक्शन है वो आपके शरीर में वापस अंदर ना जाए। इसके अलावा जितनी बार भी हो पाए गुनगुना पानी पीजिए। गुनगुना पानी पीने से बहुत सोर थ्रोट या गले में दर्द या सर्दी, इसमें बहुत जल्दी आराम मिलता है। आप शहद का भी सेवन कर सकते हैं। शहद, काली मिर्ची और अदरक का रस मिलाकर भी आप ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा होता है सर्दी के केस में या सर्दी या खांसी की प्रॉब्लम के अंदर। अब हम होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करते हैं कि कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो हमारे लिए हेल्पफुल है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी। सर्दी में कौन कौन सी दवाइयां बहुत अच्छे से काम करती हैं। सबसे पहली दवाई आती है इन्फ्लुएंजाइनम। इन्फ्लुएंजाइनम आप कब देंगे? जब आपको गले में दर्द है, नाक आपकी कंटिन्यूस बह रही है, सर दर्द है, भारीपन है सर में, तो ये सारे सिम्टम्स को देख के इन्फ्लुएंजाइनम 200 मेडिसिन दी जाती है। आगे बात करें तो एलियम सीपा। एलियम सीपा आप 30 पोटेंसी में दे सकते हैं। दिन में 3 बार एलियम सीपा दी जाए तो बहुत जल्दी राहत मिलती है। एलियम सीपा किन किन सिम्टम्स पे दी जाती है? अगर नाक में से कंटिन्यूस पानी बह रहा है तो एलियम सीपा हेल्पफुल है। काली बाइक्रोम कब दिया जाता है? जब बहुत ज्यादा छींक रहा हो पेशेंट, तो उस कंडीशन में काली बाइक्रोम 30 पावर में दी जाती है। फिर हम देखें तो और कौन कौन सी दवाइयां हैं, तो आर्सेनिकम एल्बम। आर्सेनिकम एल्बम भी कंटिन्यूस नाक बहना, छींकना, सर्दी, इस कंडीशन में आर्सेनिक एल्बम का बहुत अच्छा रोल देखा गया है। बेलाडोना सर्दी की वजह से यहाँ फोरहेड, गाल, ये सब रेडनेस आने लग जाती है, बहुत ज्यादा छींक कर या सर्दी के कारण लालपन चेहरे पे दिखने लगता है, तो उसके लिए बेलाडोना बहुत हेल्पफुल रेमेडी है। फिर हम और कौन सी दवाई है जो हमारे लिए हेल्पफुल रहेगी, तो हम आगे देखें तो यूकेलिप्टस का मदर टिंचर आप को लेना है और गर्म पानी में, अच्छे बॉइल पानी के अंदर उसकी 4 से 5 बूंद डाल के वेपर्स लेना है। इससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो दिन में 2 से 3 बार आप यूकेलिप्टस मदर टिंचर से आप वेपर लीजिए, आपको बहुत जल्दी फ्रीक्वेंटली आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा देखा गया है कि बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 नंबर का जो बायो कॉम्बिनेशन आता है वो भी बहुत हेल्पफुल होता है सर्दी से निजात पाने में। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करें कि खांसी या कफ में कौन कौन सी दवाइयां हमारे लिए हेल्पफुल होती हैं। तो सबसे पहले एपिकॉक। अगर छाती में से खड़खड़ की आवाज आ रही है और कफ बाहर नहीं आ रहा है तो एपिकॉक 30 बहुत हेल्पफुल है। बच्चों में देखा गया है कि मदर्स कंप्लेन करती हैं कि इसका कफ नहीं निकलता, लेकिन ये सो रहा होता है तो छाती में से खड़खड़ जैसा सेंसेशन या आवाज आती है, तो उसमें एपिकॉक आप 6 पोटेंसी में दे सकते हैं। एपिकॉक 6 बच्चों के लिए, और यदि बड़ा है व्यक्ति तो उसके लिए आप एपिकॉक 30 पावर में दे सकते हैं। इसके अलावा एंटिम टार्ट में भी आप अगर स्टेथो से आप ऑब्जर्व करें तो घड़घड़ की आवाज आती है, छाती में से खांसी बहुत ज्यादा होती है, तो एंटिम टार्ट 30 पावर में आप दे सकते हैं। सर्दी और खांसी यदि दोनों है तो बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 भी बहुत हेल्पफुल होता है निजात पाने में।
खांसी बहुत ज्यादा है, बहुत थक जा रहा है व्यक्ति, तो जस्टिशिया का मदर टिंचर देखा गया है बहुत हेल्पफुल होता है। तो जस्टिशिया मदर टिंचर भी कफ के केसेस में बहुत फायदा देता है। सर्दी खांसी के साथ साथ यदि हाथ पैरों में दर्द भी है, बहुत ज्यादा बॉडी पेन है, तो ऐसी कंडीशन में रस्टॉक्स 30 मेडिसिन आप दे सकते हैं। रस्टॉक्स का बहुत अच्छा रोल देखा गया है सर्दी खांसी के साथ साथ बॉडी एक के अंदर। अब खांसी में बहुत सारी दवाइयां हैं, जैसे कि स्पॉन्जिया, एकोनाइट, हिपारसल्फ, ये अलग अलग सिम्टम्स के हिसाब से मेडिसिन दी जाती है। तो दवाई लेने के पहले आप एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। तो फ्रेंड्स, अभी तो हमने आपसे बात करी कि ये सर्दी खांसी में कौन कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए इस बारे में। अब हम बात करते हैं ऐसी कौन सी दवाई है जिससे हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ी रहे। तो इम्यूनिटी बढ़ाने में मेरा एक सेपरेट वीडियो भी है, आप वो वीडियो देखिए तो भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी। लेकिन बारिश से देखा गया है कि सर्दी विंटर सीजन जो आता है, तो रेनी सीजन से विंटर सीजन में भी काफी लोगों को वेदर चेंज की वजह से सर्दी, बुखार, सांस लेने में प्रॉब्लम, ये सब बना रहता है। तो उसमें कौन कौन सी दवाइयां हम लें जिससे कि हमारे लिए अच्छा रहे या हमारे को प्रॉब्लम नहीं हो, हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ी रहे। तो बहुत अच्छी इम्यूनिटी बूस्टर मेडिसिन है इचिनेशिया। इचिनेशिया का मदर टिंचर आप ले लें 10 बूंद, आधा कप गुनगुने पानी में सुबह शाम करके लीजिए। तो आप ये थोड़ा लंबे समय तक भी चाहे तो ले सकते हैं, इससे आपके शरीर की इम्यूनिटी बढ़ी रहेगी। इसके अलावा देखा गया है तो टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया भी इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत सहायक है। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा आपके कोई भी क्वेश्चंस है, कुछ क्वेरीज है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। नमस्ते। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.